अस्सलाम वालेकुम। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे vivo y33s की। इसकी रैम है 8 GB और रोम है 128 GB और कैमरा इसका 50 मेगापिक्सल मेन कैमरा। तो देखिए हम अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। सबसे पहले हम इसकी लेमिनेशन उतार रहे हैं। बहुत ही अच्छा मोबाइल है vivo y33s। ये देखिए अनबॉक्सिंग में यूज़र गाइड है। यूज़र गाइड के बाद मोबाइल फ़ोन है फ्रंट और बैक। IMEI नंबर का स्टिकर और इसमें आप देख सकते हैं फास्ट चार्जर है vivo का, हैंड्स फ्री है और डाटा केबल है। इसके बाद ये देखिए मोबाइल का कवर हम उतार रहे हैं। इस तरह ही ऑन कर लो। जब भी आप मोबाइल लें तो ये देख लीजिए करें कि मोबाइल पहले से एक्टिवेटेड तो नहीं है और एक्टिवेशन कब की है। ठीक है, ये देखना लाजमी है। अब हम इसको ऑन करेंगे। बहुत ही अच्छे स्पेसिफिकेशंस हैं इस मोबाइल के और बहुत ही प्यारी लुक है इसकी। एज नहीं है, ये बहुत अच्छी फील है इसकी मोबाइल की। तो आप देख सकते हैं इसका मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल और बहुत ही अच्छा डिस्प्ले है इसका vivo y33s।